हमको धीरे धीरे सांस लेनी है ताकि हम अपने कंट्रोल में रहें। तो जोर से सांस लेने से क्या हासिल हो रहा है फिर? वो जो हमें सांस जोर से लेने की और छोड़ने की प्रक्रिया बताते हैं वो है डिटॉक्स की प्रक्रिया। सारा दिन आपके बॉडी में इतना टॉक्सिन होता है, वो टॉक्सिन्स को बाहर निकालने के लिए आपको ये सांसें लेनी पड़ती हैं। मेंटल डिटॉक्स, फिजिकल डिटॉक्स और सुदर्शन क्रिया आपको डिटॉक्स करने में नंबर 1 है। इसीलिए वो वहाँ पे जोर से सांस लेने की बात करते हैं। तो हमारी बहुत सारी बॉडी में बीमारियां आती है, टॉक्सिन्स आ जाते हैं, तो उनको बाहर निकालने के लिए और मेंटली भी फिट होने के लिए ये बहुत जरूरी है।